الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم اور آپ کی ہر قسم کے نفع و نقصان پر اختیار رکھنے والا تنہا رب ہے جس کی بندگی ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ترقی کی فکر میں جینا جس کی بندگی کے راستے میں آگے بڑھتے رہنے کی کوشش کرنا ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے اہم کام اور سب سے بڑی ذمہ داری ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہم اور آپ کو خیر کی ہر بات سکھلانے اور نقصان اور شر کی ہر بات سے روکنے کے لیے اس سے آگاہ کرنے کے لیے خیر و شر کی تمیز ہمیں سکھلانے بتلانے کے لیے اور خود ان باتوں پر عمل کر کے عملی نمونہ پیش فرمانے کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا تھا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی ہر مقام پر کی ہر اس مقام پر کی جہاں اللہ تعالیٰ نے بندگی کا حکم دیا اللہ تعالیٰ کی عبادت عبادتوں میں بھی کی اور اپنے معاملات میں بھی اللہ تعالیٰ کے بندگی کے تقاضوں کو پورا کر کے ہمارے سامنے ایک مثالی نمونہ پیش فرمایا ہے حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو
अपनी ज़िंदगी में जो इबादतें करने का हुक्म दिया है उन इबादतों में एक बड़ी मकदार सुनन और नवाफिल की है। सुन्नतें और नवाफिल इस्लामी शरीयत का और हमारे और आपके दीन का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस्लामी शरीयत के अंदर जो सुन्नतें रखी हैं, जो नवाफिल अल्लाह ताला ने रखे हैं, एक तो उन इबादतों में भी हैं जिन इबादतों में फराइज रखे हैं, जैसे नमाज फ़र्ज है उसके साथ सुन्नतें अल्लाह ने रखी हैं, ज़कात फ़र्ज है अल्लाह की राह में माल देना, उसमें भी अल्लाह ताला ने नफिल रखा है कि आम नफिल सदक़ात व खैरात करता जाए, हज है, रोज़ा है, तो जो फराइज हैं उन फराइज में भी अल्लाह ताला ने उसी जैसी सुन्नतें रखी हैं। लेकिन वहीं रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत सारी ऐसी सुन्नतें अल्लाह ताला ने रखी हैं कि उनको अल्लाह ने फ़र्ज़ नहीं करार दिया, वो सिर्फ सुन्नत ही सुन्नत हैं। हमारी और आपकी ज़िंदगी में इबादतों के सिलसिले में जहां गफलत पाई जाती है, एक तो वो गफलत है जो फराइज के सिलसिले में हमसे होती है। लेकिन अगर हम और आप बगौर अपनी जिंदगी को जायजा लें, अपने आप का हिसाबो किताब लेकर देखें, तो हमारी जिंदगियां आम तौर पर इल्ला माशा अल्लाह सुन्नतों से खाली नजर आती है। जो सुन्नतें हैं, चाहे वो फराइज की कबील से, फराइज की जैसी सुन्नतें अल्लाह ताला ने हम और आपको सिखलाई हों, या फिर ये कि अल्लाह तबारक व ताला ने आम सुन्नतें जो हम और आपको नबी अलैहिस्सलाम के जरिए दी हैं, इन सुन्नतों का एहतमाम और इन सुन्नतों की अदायगी और इनकी फिक्र हमारी और आपकी जिंदगी में कम है। और उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि हमने ये मतलब समझा है कि फर्ज पढ़ना जरूरी है, सुन्नतें पढ़ना जरूरी नहीं है। आप और हम इस मसले को अच्छी तरह याद रखें कि इस्लामी शरीयत में अल्लाह तबारक व तआला ने फराइज के अलावा जो सुन्नतें रखे हैं उनको न पढ़ने पर अल्लाह ताला ने गुनाह नहीं रखा है, वो छूट जाती है तो गुनाह नहीं रखा है। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि आदमी को पढ़े ना पढ़े आदमी आजाद है इस माने में कि गफलत बरते उनसे, उनकी अहमियत को इस कदर ज्यादा घटा ले कि उसकी जिंदगी में सुन्नतों की जगह ही ना रहे, ऐसा तो इस्लामी शरीयत ने हम और आपको नहीं सिखाया। एक मुसलमान की हैसियत से हम और आपको अपनी सुन्नतों की हिफाजत करनी चाहिए, हम और आपको नवाफिल का एहतमाम करना चाहिए। मैं आपको बताऊं, अहले इल्म ने लिखा है कि अल्लाह तबारक व ताला ने इस्लामी शरीयत में जो तालीमात दी हैं वो तीन दर्जे की, कुछ फराइज हैं, कुछ सुन्नतें हैं और कुछ आदाब हैं। फराइज सबसे ऊंचे हैं, उनके बाद सुन्नतों का दर्जा आता है और उनके बाद आदाब का मुकाम अल्लाह ताला ने रखा है। अल-इल्म ने लिखा कि जो बंदा आदाब का लिहाज रखता है, हर चीज के अदब का लिहाज रखता है, वो अपनी सुन्नतों की हिफाजत कर लेता है। और जो आदमी अपनी सुन्नतों की हिफाजत करता है, अपनी सुन्नतों का ख्याल रखता है, वो आदमी अपने फराइज की हिफाजत कर ले जाता है। आज हमारी जिंदगी में अदब का कोई तस्वूर नहीं, चलने फिरने, उठने बैठने, खाने पीने, बोलने, किसी के साथ मुआमला करने, घर के अंदर उठने बैठने का एक अदब, एक सलीका। इस्लामी शरीयत ने जो तरबियत हमारी और आपकी की है, हमारी हर आदत में इस्लाम ने हमारी और आपकी जैसी तरबियत आदाब के जरिए की है, हम में से बहुत बड़ी तादाद उनसे नावाकिफ है। उसका नतीजा यह हो रहा है कि वह आदाब से गफलत हमारी सुन्नतों को जाये कर रही है। लेकिन उससे आगे बढ़कर बड़ा नुकसान यह हो रहा है कि सुन्नतों में कोताही, नवाफिल का एहतमाम न करना, सुन्नतों से गफलत, इस चीज ने हम और आपको अपनी फराइज को जाये करने वाला बना दिया है। आप और मैं इस बात की कोशिश करके देखें, अगर हम अपनी सुन्नतों की हिफाजत करेंगे अल्लाह के फजलो करम से, यही सुन्नतें हमारे फराइज की हिफाजत का सबब बन जाएगी। हाजीने गिरामी, मुझे आप हजरात के सामने आज इस खुतबे जुमा में जो बात रखनी है वो यही कि इन सुन्नतों के अदा करने के बड़े फायदे। ये जो सुन्नतें हैं ये फर्ज नहीं है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि इनको पढ़ने से बस आदमी को थोड़ा सवाब मिलता है। नहीं, इन सुन्नतों पे अल्लाह ताला ने जो वादा फरमाया,
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इनकी अहमियत बयान फरमाई है वो इंतहाई गैर मामूली, ये फर्ज नहीं है, लेकिन जो आदमी इनको अदा नहीं करता है वो बहुत बड़े खैर से महरूम है, उसकी जिंदगी में खैर और बरकत का एक बहुत बड़ा हिस्सा ऐसा है जानबूझकर जिसको वो जाये कर रहा है। आज हमारी और आपकी जिंदगी में हम और आप मुख्तलिफ किस्म के मसाइल से दो चार हैं, हमारी जिंदगियों में बरकत बहुत कम नजर आती है, हमारे वक्त में बरकत कम है, हमारे और आपके घरों में बरकत कम है, हमारी और आपकी औलाद बाबरकत नजर नहीं आती, यानी उनके अंदर खैर का पहलू ज्यादा नजर नहीं आता, शर कम होता नजर नहीं आता। हमारी बीवियां, हमारे शौहर जो भी हैं, ये सब के सब इनके अंदर खैर और बरकत घटती नजर आती है, और उससे आगे बढ़कर हमारे कारोबार में बरकत नहीं, खानदान कबीले रिश्ते नाते, ये सारी चीजें बरकत से खाली नजर आती हैं कि इनका जो हकीकी खैर हम और आपको अपनी जिंदगी में मिलना चाहिए, इनका जितना फायदा हमें अपनी जिंदगी में मिलना चाहिए नहीं मिलता है। आज हमारी इस बेबरकती की एक बहुत बड़ी वजह यह सुन्नतों से गफलत है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने खैर का बहुत बड़ा हिस्सा इन सुन्नतों से जोड़ कर रखा है। ये नवाफिल जो हम और आप अपनी जिंदगी के अंदर जानते बूझते जाये करते हैं, ऐसा नहीं है कि सिर्फ सवाब में कमी आ रही है, इनसे जुड़ा हुआ जो खैर अल्लाह ने रखा, जो बरकत अल्लाह ने रखी है, अल्लाह ताला ने इनके अंदर जो बातें रखी उनको हम अपनी जिंदगी के अंदर आने से रोक रहे हैं। हम और आप अक्सर ये सोचते हैं कि हमारी तिजारत में नुकसान इसलिए हो रहा है कि फलां ने हमारे मुकाबले में दुकान खोल ली, हमारा कारोबार बढ़ गया। हम ये सोचते हैं कि हमारा फला दुश्मन, फलां दुश्मन हमारा बदखाह, हमारा बुरा चाहने वाला, उसने जादू का सहारा ले लिया, फलां का सहारा ले लिया। सच्चाई ये याद रखना, हमारी और आपकी जिंदगी की बेबरकती के पहले जिम्मेदार हम हैं, हमारे बाद कोई हो तो हो, या हो सकता है दूसरा ना हो, हम खुद अपनी जिंदगी की बेबरकती के सबसे बड़े जिम्मेदार हैं। हाजीने गिरामी, हमारी अपनी जिंदगी के हर बाब में हम बरकत देखना चाहते हैं, हमारी अपनी आप की हर कोशिश में हम बरकत देखना चाहते हैं, हम अपनी जिंदगी में जो कुछ करते हैं हम थोड़ा भी करें उससे हमें बहुत ज्यादा फायदा मिले, हम थोड़ी भी कोशिश करें वो कामयाब हो जाए, हम थोड़ी सी मेहनत करें बहुत बड़ा नतीजा मिल जाए, ऐसी बाबरकत जिंदगी अगर हम और आप चाहते हैं तो फिर हम और आपको अपनी जिंदगी के अंदर सुनन नवाफिल की हिफाजत करनी पड़ेगी। जाहिर बात है सुनन नवाफिल की हिफाजत करना फराइज की हिफाजत के साथ ही होगा, बंदा जब फराइज की हिफाजत करके अपनी सुन्नतों की हिफाजत करने में लग जाएगा तो फिर ये आदत, ये जो इबादत इंसान की जिंदगी में आती है, चाहे वो किसी भी किस्म की सुन्नतें हों, हर वो सुन्नत जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मिली है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम और आपको सिखलाई है, हर वो सुन्नत हमारी जिंदगी के अंदर आ जाए, हमारी जिंदगी खैर और बरकत से मालामाल हो जाए। ये नुहूसत, ये हमारी और आपकी जिंदगी की बेबरकतियां ये खत्म हो जाएंगी अगर सुनन नवाफिल मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर आ जाएंगी। हमारी और आपकी जिंदगी यकीन माने इबादतों में बहुत पीछे है, और उसी का सबसे बड़ा असर हम और आपको नजर आता है कि हमारी कोशिशें अक्सर वो नतीजा नहीं देती जो नतीजा हम उम्मीद रखते हैं, जिसकी तवक्को हम और आप रखते हैं। हाजीने गिरामी, इन सुन्नतों के फायदे क्या कुछ हैं, आज की इस खुतबे में भी मैं आपके सामने कुछ फायदे गिनाना चाहता हूं, कुछ फायदे आज के इस खुतबे में भी गिनाना चाहता हूं। हम और आप अगर इन फवाइद को जहन में रखेंगे तो गर्चे इनके छोड़ने पे गुनाह नहीं है, लेकिन फिर भी हम और आप इनको छोड़ने वाले कभी नहीं बनेंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हदीस कुदसी में रिवायत किया है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अल्फाज में बयान करते कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि बंदा जब फराइज अदा करता है तो मुझे जिस कदर ज्यादा महबूब लगता है उतना ज्यादा कोई और अमल करके महबूब नहीं लगता, लेकिन इन फराइज के अदा करने के बाद बंदा सुन्नतों का एहतमाम करता है, नवाफिल का एहतमाम करता है, वला यज़ालुल अब्दु यतक़र्रबु इलैय बिन्नवाफिल, बंदा बराबर नफिल अदा करके मुझसे करीब होता जाता है यहां तक कि मैं उससे मोहब्बत करने लगता हूं। ये सुन्नतें अल्लाह के करीब ले जाती हैं, ये सुन्नतें मुझको और आपको अल्लाह का महबूब बनाती हैं। फ़ाइदा अहबब, तो
अल्लाह फरमाता है कि फिर उसके बाद मैं जब अपने बंदे से मोहब्बत करने लगता हूं, كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. اللہ نے فرمایا مختصر الفاظ میں اس کا مفہوم کہ اللہ تبارک و تعالی پھر اس کی سماعت کی، اس کی بصارت کی، اس کے ہاتھ کی اور اس کے پیر کی ایسی حفاظت کر لیتا ہے کہ ان اعضاء سے پھر وہی کام ہوتے ہیں جو کام اللہ تبارک و تعالی کو پسند ہے. अल्लाह ताला हमारे हाथ को रोक लेगा हम अगर कोई गुनाह करने जाएंगे, हमारे पैरों को अल्लाह रोक लेगा अगर हम किसी गलत रुख पर जाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला हमारी आंखों की हिफाजत करेगा अगर हम कुछ गलत देखने की तरफ जाएं, अल्लाह ताला हमारी समातों की हिफाजत फरमाएगा अगर हम कुछ गलत सुनने के लिए जाएं. ये अल्लाह की तौफीक नहीं तो और क्या है कि हम गलत करने के लिए जाएं लेकिन अल्लाह ताला हमें नहीं रोक ले. सुभान अल्लाह. इस दुनिया को अल्लाह तबारक व तआला ने इम्तिहान की जगह बनाया है या इंसान को अल्लाह ने छूट दी है कि तू बुरा करना चाहे बुरा कर, अच्छा करना चाहे अच्छा कर. लेकिन इस सब के बावजूद कई बार ऐसा होता है कि गुनाह करने की वजह से बंदा अच्छाई करने जाता है, अच्छाई से रोक दिया जाता है. और कई बार ऐसा भी होता है बंदा बुराई करने जाता है लेकिन उससे पहले उसकी कोई बड़ी नेकी, जैसे ये सुन्नतें ये नवाफिल अगर इंसान की जिंदगी में हो, अक्सर वो बुरा करने जाता है, अल्लाह ताला उसको बुराई से रोक लेता है. भाइयों, ये मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से बहुत बड़ा खैर है. और इस हदीस के इख्तिताम में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बड़ी बातें बयान फरमाई, फराइज के साथ सुन्नतों की पाबंदी करने वाले के लिए दो बड़ी बातें अल्लाह के नबी ने इस हदीस में बयान फरमाई. अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह ने फरमाया कि वला इन सअलनी लऔतियन्ना, अगर बंदा मुझसे पूछेगा, मांगेगा, सवाल करेगा, दुआ करेगा, मैं उसकी दुआ को कबूल कर लूंगा. फराइज के साथ सुन्नतों की पाबंदी करने वाला बंदा अगर अल्लाह तबारक व तआला का वो महबूब बंदा बन जाए जिससे अल्लाह ताला खुद मोहब्बत करे, तो अल्लाह ने फरमाया फिर वो बंदा मुस्तजाबुद दावात हो जाता है, फिर उसकी दुआ को मैं कबूल कर लेता हूं, उसकी दुआओं को कबूल करता हूं, रद्द नहीं करता हूं. फराइज के साथ सुन्नतों की पाबंदी हमारी दुआओं को कबूल करवाने की बुनियाद है, हमारी दुआओं को कबूल करवाने का जरिया है, हमारी और आपकी दुआओं को अल्लाह के नजदीक काबिल कबूल बनाने का बड़ा ही अहम सबब है. ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया. आज हम दुआएं बहुत करते हैं और अक्सर शिकायत करते हैं हमारी दुआएं कबूल नहीं होती हैं. सुभान अल्लाह. हमको यह भी तो देखना चाहिए कि दुआ करने से पहले कबूलियत दुआ के जो असबाब हैं उन असबाब को हमने इख्तियार किया भी कि नहीं है. तमन्नाओं में आदमी जीता रहे लेकिन सबब इख्तियार ना करें, जिंदगी बीत जाएगी, तमन्ना तमन्ना ही रह जाएगी. लेकिन आदमी सही सबब इख्तियार करके मेहनत करे और अल्लाह पे फिर भरोसा करे. इस दुनिया के अंदर अल्लाह ताला हर कामयाबी आपको दे सकता है. हाजीने गिरामी, वही बात इस हदीस में अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई, जो मांगे मैं उसको दे देता हूं. वो अगर मांगेगा तो मैं दे दूंगा, वो सवाल करेगा मैं उसके सवाल का जवाब दे दूंगा, वो दुआ करेगा मैं उसकी दुआ को कबूल कर लूंगा. सुभान अल्लाह. भाइयों, हमारी और आपकी जिंदगी में ये बड़ा ही अहम मसला है. याद रखना, हम अपने तदबीर के बड़े खोटे हैं. अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर अच्छी लिखी तभी हम और आप कामयाब होते हैं. तदबीर को अल्लाह ताला ने दुनिया में रखा है लेकिन हमारी और आपकी कमजोरी है, कोताही है कि अक्सर तदबीर में पीछे रह जाते हैं ऐसे मौके पर जिसको हम अपनी जहानत से नहीं पा सकते, जिसको हम बसा औकात अपनी कोशिश से नहीं पा सकते, जिसको हम बसा औकात अपने ताल्लुकात से नहीं पा सकते, जिसको हम बसा औकात सब कुछ अपना झोंक कर भी नहीं पा सकते. अक्सर व बेशतर हम अपनी दुआओं से अल्लाह से हासिल कर लेते हैं. और वो दुआएं अगर काबिल कबूल बनानी है अल्लाह ताला के पास कि हमारी कोई दुआ अल्लाह के पास रद्द ना हो, अल्लाह हमारी हर दुआ कबूल करे और हमें इसकी भी तौफीक दे कि अल्लाह ताला से सही दुआ भी करें, तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा? फराइज के साथ सुन्नतों की पाबंदी करनी पड़ेगी. इसलिए कि ये मुकाम जहां पहुंचकर अल्लाह ताला ने कहा वला इन सअलनी लऔतियन्ना, अगर मेरा बंदा मुझसे पूछता है उसको मैं दे देता हूं, यह मुकाम फराइज के बाद सुन्नतों से होकर हासिल किया जाता है. फराइज के बाद सुन्नतों से होकर हासिल किया जाता है.
कितने ऐसे भाई हैं फर्ज नमाजों के बाद या किसी भी नमाज के बाद बैठकर दुआ करते हैं, लेकिन एक अजीब मामला यह देखने में आता है कि नमाज के बाद दुआएं तो करते हैं लेकिन नमाज के बाद सुन्नतें नहीं पढ़ते हैं। नमाज से पहले आकर बैठकर दुआ करते हैं लेकिन नमाज से पहले की सुन्नतें अगर नहीं पढ़ते हैं तो सबब इख्तियार किए बिना अल्लाह ताला से मांगने वाली बात हो जाएगी। हाजरीन गिरामी, इस हदीस में ये जो बात अल्लाह ने कही है कि वला इन सअलनी लऊतीयन्ना, अगर बंदा मांगता है मैं उसे दे देता हूं, इस मुकाम को हम और आपको पाना है तो हमारी जिंदगी में सुन्नतें और नवाफिल आनी चाहिए। आपको पता है सुनन तिर्मिदी और मुस्नद अहमद वगैरह का एक रिवायत है जिसमें एक वाकिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी। एक अंधा आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता है, आकर अल्लाह के नबी से कहता है कि अल्लाह के नबी दुआ कीजिए कि मेरी आंखें लौट आए। आज आप सोच सकते हैं कि कोई अंधा अचानक बीना हो जाए, अंधा अचानक देखने वाला हो जाए, ऐसा तो कभी होता नहीं। वो आदमी आकर अल्लाह के नबी से कहता है कि अल्लाह के नबी दुआ फरमा दीजिए कि अल्लाह ताला मेरी आंखें लौटा दे, मेरी रोशनी आंखों की लौट आए, मैं देखने लग जाऊं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बंदे से कहा, उस आदमी से कहा कि देखो अगर तुम इसी हालत में सब्र करते रहो तो यह तुम्हारे हक में ज्यादा अच्छा है। सब्र करो, चंद दिन की जिंदगी यह गुजर जाएगी, ये तुम्हारे हक में बेहतर है। किस एतबार से बेहतर है? आदमी सोचे अंधा रहने में अच्छाई क्या है। दो बड़ी खूबियां, एक तो यह कि आंखों से होने वाले हजार किस्म की गलतियों से आदमी महफूज रह जाए, दूसरा ये कि अल्लाह ताला के पास इन आंखों की नेमत के हिसाबों किताब से बच जाए, और तीसरा बड़ा फायदा यह कि अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया खुद कि अल्लाह के बंद अल्लाह ताला अगर किसी बंदे की दोनों आंखें ले लेता है और वह बंदा सब्र कर लेता है, अल्लाह के पास ऐसे बंदे के लिए जन्नत के अलावा और कोई अजर नहीं है, अल्लाह ताला उसको जन्नत दे देता है। इसीलिए अल्लाह के नबी ने कहा अब आंखें मांग लोगे आंखें मिल जाएंगी, अल्लाह दे देगा आंखें, और फिर अल्लाह ताला के पास इन आंखों का हिसाब किताब देने में मुश्किल होगी, इससे तो बेहतर यही है ना कि सब्र कर लो, ये तुम्हारे हक में बेहतर है। उस आदमी ने कहा अल्लाह के नबी नहीं, मुझे दुआ कर दीजिए कि मुझे आंखें चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ठीक है, जाओ जाकर दो रकात नमाज पढ़ो और दुआ करो, जाकर दो रकात नमाज पढ़ो और दुआ करो, नमाज पढ़कर दुआ करो और दुआ में यह कहो कि अल्लाह तबारक व तआला तेरी तरफ तेरे नबी के जरिए मैं मुतवज्जे होता हूं, तेरी तरफ तेरे नबी के जरिए मुतवज्जे होता हूं। क्या मतलब? मैं तेरे नबी के पास आकर उनसे भी मैंने दुआ की दरखास्त की है, वो भी दुआ कर रहे हैं और मैं खुद भी इबादत करके तेरी तरफ तेरे नबी के जरिए मुतवज्जे होता हूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसने वसीला लिया। ये कौन सा वसीला? आपको पता है जायज वसीले तीन किस्म के हैं। एक तो ये कि आदमी खुद नेक अमल के सबसे पहले अल्लाह ताला के नामों का वसीला लेकर दुआ करे, दूसरा ये कि अपनी किसी नेकी का अल्लाह ताला की बंदगी में जिसमें इखलास था उसका वसीला लेकर दुआ करे, और तीसरा ये कि किसी जिंदा नेक इंसान से दरखास्त करे, वो दुआ करे तो उसका वसीला ले। तो यही बात उस बंदे ने की आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने के मुताबिक उस बंदे ने जाकर नमाज पढ़ी, फर्ज नमाज नहीं, नफिल नमाज पढ़ी और अल्लाह ताला के सामने दुआ की। अल्लाह तबारक व तआला ने उस बंदे को आंखें लौटा दी। यह हदीस हम और आपको दो बड़े सबक सिखाती है। वो क्या है? एक तो यह कि अल्लाह ताला के लिए सुनन नवाफिल का एहतमाम करेंगे और उसके साथ दुआ करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला वो देगा जो आम तौर पर इंसान जिसकी तवक्को नहीं रखता है। हमारी और आपकी जिंदगी में सुन्नतों की तरफ से गफलत ही आज हमारी दुआओं के रद्द होने का एक बहुत बड़ा सबब है। हमारी और आपकी जिंदगी में सुन्नतें कम हैं, नवाफिल ना होने के बराबर हैं, फराइज की तवज्जो की तरफ अगर तवज्जो है तो अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन यह बाब हमारी जिंदगी के अंदर बहुत ज्यादा खाली है। और दूसरी बात, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में बयान फरमाई कि अल्लाह ने फरमाया न सिर्फ ये कि वो दुआ करे तो उसे कबूल करता हूं, वला इन इस्तआदनी लऊईदन्ना, अगर वो बंदा पनाह मांगे, अगर वो बंदा पनाह मांगे तो मैं उसे पनाह दे देता हूं। किससे पनाह मांगता है इंसान? हम और आप सबसे पहले इस दुनिया के अंदर शैतान से, शैतान के मकर व फरेब से पनाह मांगते हैं। वो हमारे दीन का नुकसान करे या हमारी दुनिया का नुकसान करे, और शैतान के साथ शैतान से जुड़ी सारी चीजें,
ये भूत परेत का, ये साए का, ये जिन का, ये जादू का, ये सारा मकरो फरेब जो शैतान से जुड़ा हुआ है, और उसके साथ साथ शैतान हमारे खून के साथ दौड़ता रहता है, वसवसे हमारे दिल में डालता है, बुरे ख्यालात हमारे अंदर पैदा करता है, बुराइयों को अच्छा करके दिखाता है। शैतान बड़ा अय्यार है, मक्कार है, खुला दुश्मन है, वो हमारे पीछे पड़ा रहता है। और उसके साथ साथ सबसे बड़ा मसला हमारे दीन के मामले में फितने में मुबतला करता है, बिदतों को सुन्नत बना के दिखा देता है, शिर्क हमारी जिंदगी के अंदर लाने की कोशिश करता है। हम और आप अपनी जिंदगी में सबसे बड़ा दुश्मन जिससे हम पना मांगते हैं वो शैतान मर्दूद है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह ने फरमाया, बंदा पनाह अगर मांगता है मैं पनाह दे दूंगा, फिर शैतान हमारा और आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकेगा। अल्लाह ताला अगर पनाह दे दे तो फिर कोई हमारा आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। और इंसान किस चीज से पनाह मांगता है? इस दुनिया के अंदर अपने नफ्स के शर से पनाह मांगता है। हमारे नफ्स में खैर भी है, शर भी है। अक्सर वेशतर खैर हमारी नफ्स में गालिब होता है, तो कहीं अक्सर ऐसा भी होता है कि शर गालिब आ जाता है। इंसान को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया अपने नफ्स के शर से पनाह मांगे। अल्लाह के नबी अपने नफ्स के शर से पनाह मांगा करते थे, अपनी उम्मत को सिखाया करते थे। तो भाइयों, अल्लाह ताला फरमाता है बंदा पनाह मांगता है तो मैं उसे पनाह दे देता हूं। मतलब यह हुआ कि हमारी और आपकी जिंदगी में हमारे और आपके नफ्स का जितना शर है, वो शर जिससे हमारा नुकसान होता है, वो शर जिसकी वजह से हम दूसरों का नुकसान कर बैठते हैं, वो शर जिसकी वजह से अपने पराए सब परेशान होते हैं, वो शर जो हमारी दुनिया का नुकसान करवाता है, हमारी आखिरत को बर्बाद करवाता है, उस पूरे शर से अल्लाह ताला हम और आपको पनाह में ले लेगा, अपनी हिफाजत में ले लेगा। शर से इंसान के नफ्स के शर से पनाह में अल्लाह ताला रखेगा। हदीस के अल्फाज में यह नहीं कहा कि किस शर से, इसलिए कि हम और आप जिस चीज से पनाह मांगना चाहेंगे अल्लाह ताला उससे हमें पनाह दे देगा। तीसरी चीज जिससे हम और आप पनाह मांगेंगे वह है ये दुनिया और दुनिया के फितने, ये दुनिया की रंगीनियां, ये दुनिया की खूबसूरती और दुनिया की मुख्तलिफ चीजों के अंदर पाई जाने वाली वह खूबियां जो अपने आप में खूबियां हैं लेकिन मुझको और आपको अल्लाह से गाफिल करने वाली, अपनी जिंदगी के मकसद से गाफिल करने वाली, ये दुनिया की दौलत, यहां का माल, यहां की जायदाद, यहां का नाम, यहां की शोहरत, यहां की इज्जत, यहां का ओहदा, यहां का मनसब, ये दुनिया और दुनिया की हर नेमत एक हद में नेमत है लेकिन उस हद के बाद ये जहमत बनती है, हमारे और आपके लिए फितना बनती है। हमें इस दुनिया के फितने से, उसके शर से पनाह मांगने का हुक्म दिया है। हदीस के अल्फाज में अल्लाह के नबी ने बयान फरमाया कि बंदा अगर फराइज के साथ सुन्नतों का पाबंद हो जाता है और फिर पनाह मांगता है अल्लाह ताला की तो अल्लाह ताला उसे पनाह दे देता है। ये दुनिया और दुनिया का सारा शर दुनिया के लिए फितना बनेगा लेकिन जिसको अल्लाह पनाह दे दे वो बंदा उसके फितने से महफूज हो जाएगा। इस दुनिया में हम किस शर से पनाह मांगते? अपने दुश्मनों के शर से पनाह मांगते। इस दुनिया के अंदर सब आपका भला चाहने वाले नहीं होते। आप दुनिया के नेक से नेक इंसान हो। अल्लाह ने अंबिया के भी इस दुनिया में दुश्मन रखे थे। दुनिया में नेक से नेक इंसान हो, हर इंसान के कुछ दुश्मन अल्लाह ताला रखा होता है, कहीं नजर आते कहीं नजर नहीं आते। लेकिन दुनिया के अंदर ऐसे दुश्मन हो सकते हैं जो आपका नुकसान करें या नुकसान बराह रास्त ना भी करें तो आपका नुकसान होते हुए देखना उनको अच्छा लगता है, आपको बर्बाद होते हुए देखकर उनको खुशी होती है, उनके दिल में तमन्ना होती है कि आपकी जिंदगी का खैर खत्म हो जाए, खूबियां खत्म हो जाए, तरक्की छिन जाए, आपको अल्लाह ने नाम दिया नाम बदनाम हो जाए। लोग बहुत बुरा चाहने वाले हो सकते हैं, थोड़े होंगे, गिने चुने होंगे, लेकिन हर इंसान की जिंदगी में उसके कुछ नापसंद करने वाले होते हैं। हम और आप क्या चाहते हैं अपनी जिंदगी में? हम ये चाहते हैं ना कि हमारा दुश्मन कोई ना रहे। और अगर अल्लाह ताला ने किसी को ये तो ये रखी उसकी जिंदगी में लिखा ही है कि वो हमारा दुश्मन बना रहे तो फिर कम अज कम उसका शर हमें नुकसान ना पहुंचाए। हम यही तो चाहते हैं। इस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने फरमाया वलइन इस्तआदनी लऊईदन, अगर बंदा पनाह मांगेगा मैं उसे पनाह दे दूंगा। भाइयों, हम किस चीज से पनाह चाहते हैं? शैतान से, अपने नफ्स के शर से, दुनिया के शर से, दुश्मनों के शर से, या फिर अपनी बदामालियों के शर से? हमारे और आपके गुनाह हमारी और आपकी जिंदगी में शर को लाने का बहुत बड़ा सबब है। हमारे और आपकी बदामालियां, हमारे और आपके गुनाह
हमारे और आपकी बदामालियों की नहोसत, हमारे और आपके गुनाहों का गलत असर, ये मेरी और आपकी जिंदगी में बहुत नजर आता है। हम गुनाह कर चुके हैं, हम गुनाह कर बैठते हैं, लेकिन चाहते ये हैं कि इन गुनाहों का कोई गलत असर हम पे ना पड़े। हम चाहते ये हैं कि इस गुनाहों की सजा हमें दुनिया और आखिरत में ना मिले, इनके शर से हम बचना चाहते हैं। अपने गुनाहों के, बदामालियों के, अपने गुनाहों के, अपनी नाकामियों के, नाफरमानियों के जो गलत असरात हमारी जिंदगी में हो सकते हैं, इनका जो शर हो सकता है, हम उससे भी पनाह मांगना चाहते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है, वला इन इस्तआदनी लाउईदन्ना, बंदा पनाह मांगेगा मैं जरूर उसे पनाह दूंगा, मैं जरूर उसे पनाह दूंगा, हर किस्म के शर से उसे बचा लूंगा। भाइयों, आप और मैं अगर देखें, ये दो लफ्ज अल्लाह ताला ने कहे, दो जुमले अल्लाह ताला ने कहे, वला इन सअलनी लाउतीन्ना, बंदा मांगेगा मैं उसको दे दूंगा, वला इन इस्तआदनी लाउईदन्ना, और अगर बंदा पनाह मांगेगा मैं पनाह दे दूंगा। बज़ाहिर दो जुमले हैं, लेकिन अगर हम और आप इनको समझ सकें, इसमें हमारी और आपकी दुनिया और आखिरत पूरी की पूरी आ गई है। हमारी पूरी दुनिया इन दो जुमलों के अंदर आ गई, हमारी पूरी आखिरत इन दो जुमलों के अंदर आ गई। हम दुनिया के अंदर चाहते क्या हैं? हर नफा बख्श चीज को हासिल करना चाहते हैं। अल्लाह ने कहा, मांगोगे मैं तुम्हें दे दूंगा। हम दुनिया में हर किस्म के नुकसान से बचना चाहते हैं। अल्लाह ने कहा, नुकसान से बचने के लिए पनाह मांगोगे मेरी, मैं तुम्हें अपनी पनाह में ले लूंगा। दूसरे अल्फाज में यूं कहिए, सारी दुनिया तुम जो चाहोगे वो मैं दे दूंगा, जैसी दुनिया तुम चाहोगे वैसे दे दूंगा, तुम्हें हर अच्छाई दे दूंगा, हर बुराई दे दूंगा। शर्त क्या है? दूसरे नेकियों के साथ, दूसरे असबाब के साथ ये सबब हमारी जिंदगी में होना चाहिए कि फराइज की पाबंदी, फराइज के एहतमाम के साथ सुनन और नवाफिल का एहतमाम हमारी और आपकी जिंदगी के अंदर होना चाहिए। और इन्हीं दो जुमलों के अंदर हमारी पूरी आखिरत भी है। हम आखिरत में एक लफ्ज में क्या चाहते हैं? हम जन्नत चाहते हैं, जहन्नम से अल्लाह की पनाह चाहते हैं। आखिरत में इसके अलावा क्या है? जिसको जन्नत मिल गई, हर खैर मिल गया, और जो जहन्नम से बचा लिया गया, हर शर से बचा लिया जाएगा, हर शर से बचा लिया जाएगा। और इस हदीस में अल्लाह ताला ने जो वादा किया है, ये हमारी और आपकी आखिरत के लिए भी वादा है। अल्लाह ने फरमाया, जो मांगेगा मैं उसे दे दूंगा, जिस चीज से पनाह मांगेगा उससे पनाह में रख लूंगा। जन्नत मांगोगे जन्नत दे देगा, जहन्नम से पनाह मांगोगे अल्लाह ताला जहन्नम से पनाह दे देगा। भाइयों, दो जुमले सारी दुनिया का निचोड़ है, दो जुमले हैं सारी आखिरत का, हमारी मेहनत का खुलासा और निचोड़ है। और ये सब देने का अल्लाह ताला ने वादा किया है अगर फराइज की पाबंदी के साथ सुन्नतों का एहतमाम करें। और अहले इल्म ने लिखा कि सिर्फ इतना नहीं, इसके साथ साथ जिंदगी के अंदर दुआ की कबूलियत के जो असबाब हैं, वो असबाब अगर हमारी जिंदगी के अंदर पूरे रहें, तो फिर खैर की हर दुआ अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा, शर से बचने की हर दुआ अल्लाह ताला मंजूर फरमाएगा। हमारी और आपकी जिंदगी में असल में ये जो सुन्नतें हैं, ये हमारी और आपकी जिंदगी में बड़ा खैर और बड़ी बरकतें लाती हैं। और आपको एक बात और बता देना चाहता हूं, देखिए अक्सर हम और आप अपने नफ्स से हार जाते हैं, बुराइयों से हार जाते हैं, शैतान से हार जाते हैं, सबके सामने हार जाते हैं। उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह है कि सुन्नतें जिंदगी में नहीं रहती हैं, तो हमारी जिंदगी में खला होता है, खाली जगह होती है। इंसान है, इंसान का वक्त है, इंसान का जहन है, वह खाली नहीं रह सकता। अगर हम और आपने उसे खैर से आबाद नहीं किया तो वह शर से भरेगा जरूर। हमारा और आपका जहन है, हमारे और आपके ये आजा हैं, हमारी और आपकी जिंदगी का ये वक्त है, ये घड़ियां हैं, ये लम्हे हैं, ये मिनट हैं। ये हम और आप अगर खैर से आबाद नहीं करेंगे, सुन्नतों से इनको आबाद नहीं रखेंगे, जिक्र अजकार से, मुख्तलिफ मुनासबतों से सिखाई गई सुन्नतें और नवाफिल से हम आबाद नहीं करेंगे, वो शर से जरूर आबाद होंगी। फायदा सबसे बड़ा क्या होगा? ये सुन्नतें जहां हमें इतने ज्यादा खैर वाला बनाएंगी, वहीं हमारी और आपकी जिंदगी के इन औकात को खैर और बरकत से भर देंगी। और आप बताओ, जब हमारी जिंदगी के अक्सर औकात अल्लाह की बंदगी से जुड़े रहें, शर से कटे रहें, तो क्या हमारी और आपकी दुनिया बाबरकत नहीं होगी? क्या हमारी और आपकी जिंदगी में बरकत नहीं आएगी? क्या हमारी और आपकी आखिरत आबाद नहीं होगी? क्या हमारे और आपके घर में, दुकान में, मकान में, हमारी इंफिरादी जिंदगी में, हमारी इज्तिमाई जिंदगी में अल्लाह ताला का दिया हुआ खैर नहीं आएगा? यह जरूर आएगा,
यह जरूर आएगा। शर्त यह है कि हम और आप वाकई मानों में सुनन और नवाफिल का एहतमाम करने वाले बन जाएं। हाजीने गिरामी, आज के इस खुतबे जुमा में मैंने कोई बड़ी बात नहीं कही, लंबी बात नहीं कही है, लेकिन जो बात कही है दो जुमलों में अल्लाह ताला ने सारी दुनिया हमारी समेट दी है, सारी आखिरत अल्लाह ताला ने शामिल कर दी है, और ये सब कुछ मिल सकता है अगर फराइज के साथ साथ मेरी और आपकी जिंदगी के अंदर सुन्नतों का एहतमाम दराए, हम सुन्नतों की पाबंदी करें। अब वो सुन्नतें नमाज की सुन्नतें हों, नफिल रोजों की शक्ल में हों, या फिर ये कि आम सदकात व खैरात की शक्ल में हो, कुरान की कसरत से तिलावत की शक्ल में हो, इस्तेआत देने पे हुकूक अदा करने के बाद हज और उमरे की शक्ल में क्यों ना हो, या फिर मुख्तलिफ औकात पे सिखाए गए जिक्र अजगार की शक्ल में क्यों ना हो, दुआओं की शक्ल में क्यों ना हो, कुरान की बकसरत तिलावत की शक्ल में क्यों ना हो, और आखिरी कम से कम दर्जा लेकिन बड़ा अहम दर्जा यह है कि चलते फिरते अल्लाह ताला की तस्बीहात बयान करना, अल्लाहु अकबर कहना, ला इलाहा इल्लल्लाह कहना, सुभान अल्लाह कहना, अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहना, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहना, हर अच्छी बात पे अल्हम्दुलिल्लाह कहना, हर बुरी चीज देकर अल्लाह की पनाह मांगना, औजु बिल्लाह कहना, ये जिंदगी अगर हमारी और आपकी हो जाएगी तो फिर सुन्नतों से भरी जिंदगी होगी, नवाफिल से भरी जिंदगी होगी, और जब हम और आप अपनी जिंदगी को नेकियों से आबाद कर लेंगे, अल्लाह ताला दुनिया को खैर से आबाद कर देगा, आखिरत को कामयाबी से आबाद कर देगा, हमारी दुनिया उतनी ही आबाद रहेगी जिस कदर मेरी और आपकी जिंदगी अल्लाह की इबादतों से आबाद रहेगी, और जिस कदर हम और आप इबादतों से दूर होते जाएंगे, अपने हाथों अपना नुकसान करने वाले, अपने हाथों खुद अपने लिए मुश्किलात बढ़ाने वाले हम और आप बन जाएंगे। मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात और ख्वातीन को हर छोटी बड़ी सुन्नत का एहतमाम करने वाला मुसलमान बनाए, फराइज की पाबंदी और सुन्नतों का एहतमाम करने वाला बनाए। अल्लाह तबारक व तआला जो कुछ हमने कहा सुना है, कहने और सुनने से ज्यादा इसको समझकर अपनी जिंदगी में इसको अपनाने वाला बनाए। अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, ख्वातीन को, सुनने वालों को जो कुछ कहा जाता है सुना जाता है, तादम हयात जिंदगी के आखिरी सांस तक इन बातों का पाबंद रहने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।